नमस्कार, क्विक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि मोबाइल फ़ोन में टैप या टच साउंड को ऑन कैसे करते हैं। तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप भी मोबाइल को चलाते हैं और आप चाहते हैं कि जब भी आप अपने फ़ोन में कहीं पर भी टच करें या क्लिक करें या टैप करें तो आपका फ़ोन साउंड करे, तो उसको ऑन करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। तो चलिए सेटिंग्स को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपके मोबाइल फ़ोन में आपको एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको नीचे में एक एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे में आपको एक टैप साउंड्स का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके मोबाइल फ़ोन में इस तरह से ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है कि यहाँ से बैक करना है और मोबाइल के सेटिंग्स पे आ जाना है और इसको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद ऊपर में आपको एक सर्च बॉक्स का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको टैप साउंड आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद ऊपर में आपको एक टैप साउंड का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जिस सेटिंग्स के बारे में हम आपको बताए थे डायरेक्ट आपको वहाँ पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर टैप साउंड को ऑन करने के लिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में यहाँ से टैप या टच साउंड ऑन हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में टैप या टच साउंड को ऑन कर सकते हैं। धन्यवाद।